कैसी भी सूखी या गीली खांसी के लिए मैं आपको बहुत अच्छा घरेलू उपचार बता रहा हूँ। इसके लिए आपने क्या करना है कि 1.5 गिलास पानी लेना है, उसमें चुटकी भर काला नमक डालना है, चुटकी भर काली मिर्च पाउडर डालना है, चुटकी भर अजवाइन पाउडर डालना है, चुटकी भर सौंठ पाउडर डालना है और आधा चम्मच उसमें गुड़ डालना है। इसको बॉईल कर लेना है। जब ये आधा रह जाए इसको छान के एक बार सवेरे खाली पेट लेना है, एक बार रात को खाना खाने के 40 मिनट बाद लेना है। शुरुआत में इसको 3 दिन कर लीजिएगा। यदि खांसी ठीक ना हो तो इसको आप कम से कम 7 दिन जरूर करिएगा।